हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू दिवाकर फिजिक्स। चलिए हम आज साउंड चैप्टर का रिवीजन करते हैं। 2020 जो आईसीएसई एग्ज़ाम है उसमें जो पूछा गया था क्वेश्चंस, कॉन्सेप्चुअल, फैक्चुअल और न्यूमेरिकल क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं। तो फर्स्ट सेक्शन में आप देखेंगे तो 3B और 3C में ये दो क्वेश्चन पूछे गए थे 4 मार्क्स के। सो फर्स्ट सेक्शन में 4 मार्क्स और ऑप्शनल में जो है यहाँ पर 3 और 4 मार्क्स का 7B और 7C में ये पूछा गया था। तो 7 और ये 4 11 मार्क्स का क्वेश्चन इस चैप्टर से आया था। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन था 3B में, ड्रॉ अ ग्राफ बिटवीन डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम मीन पोजीशन एंड टाइम फॉर अ बॉडी एग्जीक्यूटिंग फ्री वाइब्रेशन इन अ वैक्यूम। तो यहाँ पर फ्री वाइब्रेशन का ग्राफ करना है, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ। ठीक है, तो फ्री वाइब्रेशन में क्या होता है, एम्पलीट्यूड फ्रीक्वेंसी रिमेन सेम। तो स्मूथ ग्राफ को बनाना, तो पहले एक्सिस बना लीजिए, फिर आपके स्केल से इक्वल डिस्टेंस लेके ये टाइम इधर मार्क करना है। ठीक है, टाइम मार्क करना है और इधर डिस्प्लेसमेंट, ये डिस्प्लेसमेंट है, ये टाइम है। तो क्योंकि एम्पलीट्यूड सेम रहता है तो आप कुछ एम्पलीट्यूड ले लीजिए, जैसे मैंने 2 1 2 -1 -2 ले लिया, 1 2 3 4 5 6 7 8 इस तरह से ले सकते हैं। और कुछ दिया नहीं है यहाँ पर टाइम के बारे में, डिस्प्लेसमेंट के बारे में, तो आप अपना मर्जी से ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर यदि 10 सेकेंड्स दिया है तो 10 20 ऐसा ले सकते हैं। 1 मीटर बोला तो 1 मीटर ले सकते हैं। 50 सेंटीमीटर बोला तो 50 सेंटीमीटर आपको लेना पड़ेगा। तो उसी हिसाब से आप मैनेज कीजिए। तो अलग अलग साल में अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस कुछ वैल्यू अलग करके दे सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर सेम एम्पलीट्यूड डिस्टेंस होना चाहिए, तो आप स्केल से मेजर कीजिए तो आपको अच्छे से आ जाएगा। तो अभी क्या करना है, यहाँ से ये 1 सेकेंड में आप मैक्सिमम में जाइए, फिर 2 सेकेंड्स में नीचे आ जाइए, फिर 3 सेकेंड्स में नीचे मैक्सिमम, 4 सेकेंड मिनिमम, 5 में मैक्सिमम। तो इस तरह से एक एक सेकेंड्स लेके आप स्मूथ ग्राफ बना लीजिए। तो ये देखिए, ये आपका डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ बन गया। ठीक है, तो स्मूथ ग्राफ मीनिंगफुली आपको बनाना है। ऐसे ऐसे करने से आपको मार्क्स कट जाएगा। ठीक है, तो और लेबलिंग ऑफ एक्सिस, टाइम एक्सिस, डिस्प्लेसमेंट एक्सिस, ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट है ग्राफ में। यदि ये नहीं रहते हैं तो मार्क्स काटा जाएगा। ओके, तो चलिए ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन 2 मार्क्स का, बहुत आसान सा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, साउंड वेव ट्रैवलिंग इन वाटर हैज़ वेवलेंथ 0.4 मीटर, इज दिस साउंड ऑडिबल इन एयर। ये क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एक्चुअली जो आप क्लास 9 में आपने जो पढ़ा था साउंड चैप्टर में, उसमें से जो फॉर्मूला है स्पीड, वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, तो इस रिलेटेड ये आपको सॉल्व करना है। ठीक है, तो अभी जैसे ये हो गया, तो आपका क्या क्या दिया हुआ है, वेवलेंथ दिया हुआ है 3C में, वेवलेंथ दिया 0.4 मीटर और वेलोसिटी दिया है 1400 मीटर पर सेकेंड। तो इसका फ्रीक्वेंसी निकाल लीजिए। सो V/λ होता है ना, ये फार्मूला है, और 1400/0.4, सो 14,000/4, सो 3500 इसका आंसर आ जाएगा। ये हो गया हर्ट्ज। अभी ये हो गया वाटर में, और फ्रीक्वेंसी इन एयर ऑल्सो सेम, फ्रीक्वेंसी रिमेन सेम, सो 3500 हर्ट्ज, और इसका आंसर होगा यस। यस इट इज़ ऑडिबल, या आप सिर्फ यस भी लिख सकते हैं, बिकॉज 20 to 20,000 हर्ट्ज जिसका फ्रीक्वेंसी होता है दैट इज़ ऑडिबल। तो ये 3500 है, सो दैट्स वाई इट इज़ ऑडिबल। तो अभी ऑडिबल के बारे में जब पूछा है तो आपको याद होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी यदि मालूम चल जाता है तो ऑडिबल हो जाएगा,
ठीक है, तो आप फ्रीक्वेंसी निकाल लीजिए और फ्रीक्वेंसी रिमेन सेम इन डिफरेंट मीडियम। तो ये दिया है देखिए, वेवलेंथ वाटर में दिया है, स्पीड वाटर में दिया है, फिर ऑडिबल इन एयर पूछा है। तो थोड़ा क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, ध्यान देना है, कभी कभी ध्यान नहीं देने से मिस्टेक हो जाता है। तो ये आपका कंप्लीट सॉल्यूशन है इसको समझने के लिए, ठीक है। ओके, अभी नेक्स्ट है नेम, ये 2 मार्क्स का था, सॉल्व करने के लिए 1 मार्क्स, आंसर यस लिखने के लिए 1 मार्क्स। नेम द सिस्टम विच enables us to locate underwater objects by transmitting ultrasonic waves and detecting the reflected impulse। तब यहाँ पर अल्ट्रासोनिक साउंड है, ट्रांसमिशन, फिर रिसीविंग और डिटेक्टिंग रिफ्लेक्टिंग इम्पल्स है। तो इसका मतलब क्या है, ये इको का क्वेश्चन है। तो नेम द सिस्टम बताया है, तो सिस्टम में आप क्या लिख सकते हैं, सोनार लिख सकते हैं, या सोनार, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग फुल फॉर्म में लिख दीजिए, या इको डेप्थ साउंडिंग भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों आंसर राइट होगा। तो सोनार आपने बार बार सुना होगा, तो ये आप लिख सकते हैं, तो इसके लिए 1 मार्क्स आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है, व्हाट आर द एकॉस्टिकली मेजरेबल क्वांटिटीज रिलेटेड टू पिच एंड लाउडनेस, ठीक है। तो अभी पिच इज रिलेटेड टू फ्रीक्वेंसी। अभी दिस पिच दे आर कॉल्ड सब्जेक्टिव, है ना, लाउडनेस सब्जेक्टिव है, तो ये कैनॉट बी मेजर्ड, तो बट इट इज मेजर्ड द बेसिस ऑफ फ्रीक्वेंसी। एंड लाउडनेस का लिखना है आपको एम्पलीट्यूड या इंटेंसिटी भी लिख सकते हैं, इंटेंसिटी ऑफ साउंड या एम्पलीट्यूड ऑफ द वेव। तो ये दोनों में से एक लिख सकते हैं, तो इसमें मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। तो ये 3 क्वेश्चंस हो गए, 4 क्वेश्चंस, इसमें कितने हो गए, ये 5 मार्क्स 7 मार्क्स के, इसमें आपको बहुत आसान सा शॉर्ट क्वेश्चंस आया था, ठीक है। अभी नेक्स्ट हम 7C फर्स्ट पार्ट में जाते हैं। When a vibrating tuning fork is held close to air, one hears faint hum, हल्का सा साउंड सुनाई देगा। लेकिन if the same fork is held in contact with the table surface, then one hears a loud sound. Explain। तभी देखिए ये क्या कर रहा है, आपको जो ट्यूनिंग फॉर्क है ना, ट्यूनिंग फॉर्क है, तो ये वाइब्रेट कर रहा है, ये वाइब्रेट कर रहा है इधर में, तो हल्का साउंड आ रहा है, एम्पलीट्यूड ज़्यादा नहीं है। लेकिन जब टेबल टॉप को हम टच करते हैं इससे, तो क्या होगा, ये लाउड साउंड इज हर्ड। द फर्स्ट थिंग इज द वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क इज फोर्सिंग द टेबल टॉप टू वाइब्रेट। तो ये फोर्स्ड वाइब्रेशन का केस हो गया। सो इट इज़ फोर्सिंग द टेबल टॉप टू वाइब्रेट। अभी लाउड साउंड क्यों सुनाई देता है, बिकॉज द सर्फेस ऑफ द टेबल इज लार्ज एरिया, है ना, सर्फेस एरिया इज लार्ज, so that's why when the area increases, surface area increases, then amplitude increases। जैसे इसका surface ज़्यादा है तो amplitude ज़्यादा हो जाता है, amplitude increases, so loud sound is heard। In some cases resonance may take place because frequency, if they match frequency of this tuning fork and natural frequency of the table surface match, then resonance might take place। तो आप सबसे पहले फोर्स्ड वाइब्रेशन, फिर उसके बाद में रेजोनेंस जो लिखा है उसमें भी आपको मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया फोर्स्ड वाइब्रेशन। टेबल टॉप हैज़ लार्ज सरफेस एरिया, सो एम्पलीट्यूड विल बी मोर, सो लाउडनेस विल बी मोर, इन सम केसेस रेजोनेंस भी हो सकता है। तो ये आपके आंसर होना चाहिए। तो जब भी आप फिजिक्स का आंसर लिखते हैं तो आपको टेक्निकल टर्म्स लिखना ही है, ठीक है। तो शॉर्ट में टेक्निकल टर्म्स के साथ लिखेंगे, फुल मार्क्स मिलेगा। तो ये आपका गिव रीजन टाइप में आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अभी न्यूमेरिकल हम सॉल्व करते हैं। तो अभी न्यूमेरिकल में आप ध्यान दे सकते हैं, इसमें अ मैन स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ अ वर्टिकल क्लिफ
मैन स्टैंडिंग यहाँ पर है ए पोजीशन में, तो ये कितना डिस्टेंस मालूम नहीं है, ठीक है, ये डिस्टेंस मान लीजिए डी है। तो यहाँ से फायर करता है, देन ही हियर्स इको आफ्टर 3.5 सेकेंड। तो यहाँ से यहाँ जाके इधर आने में 3.5 सेकेंड लगता है। अभी ही मूव्स क्लोजर टू द क्लिफ बाय 84। अभी यहाँ से ये जाना शुरू करता है, यहाँ पर बी पोजीशन में 84 मीटर में जाता है। तो ही हियर्स द इको आफ्टर 3 सेकेंड्स। अभी यहाँ से फायर करने से 3 सेकेंड्स में आता है, ठीक है। तो कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ द क्लिफ फ्रॉम द इनिशियल पोजीशन। तो यहाँ से निकालना आपको। अब इसको 84 दिया है, इसको x लेके या d लेके आप कर सकते हैं, 2 टाइम्स लेके, ठीक है। तो लेकिन एक आसान सा मेथड है, हम देख सकते हैं कि जो 84 मीटर डिस्टेंस जाने की वजह से, हाँ, इसमें टाइम में कम आ गया 3.5, अभी 3 सेकेंड। अभी टाइम क्यों कम हुआ? क्योंकि वो पास में चला गया। तो अभी कितना पास में चला गया? 84। तो यदि 84 डिस्टेंस लेते हैं तो टाइम मतलब 0.5 सेकेंड हुआ, क्योंकि यहाँ से ई को सुनता है तो 3.5 सेकेंड, यहाँ से सुनता है तो 3 सेकेंड्स। तो यहाँ से यहाँ तक कितना टाइम लग रहा है? आने जाने में 0.5 सेकेंड। तो ये डिस्टेंस लेके हम कर सकते हैं। तो 2d डैश बाई टी, तो ये वेलोसिटी निकाल देते हैं पहले। अभी वेलोसिटी निकालने के लिए 2d बाई टी, 2 इंटू 84, लेकिन टाइम मैंने क्या लिया देखिए 0.5 सेकेंड। ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डिस्टेंस में चेंज आया 84, टाइम में चेंज आएगा। तो जो डिस्टेंस चेंज हुआ टाइम भी चेंज वाला लेना पड़ेगा, इसमें 0.5। तो ये 336 मीटर पर सेकेंड है। अभी फिर डिस्टेंस निकालना है यहाँ से लेके, तो d इजिकल टू वी टी बाई 2। तो v है 336 इंटू, अभी यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना टाइम लग रहा है? टोटल 3.5 सेकेंड। तो ओरिजिनल इनिशियल पोजीशन बोला है, तो 3.5 सेकेंड्स लेंगे बाई 2, इसको